अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू स्टेप इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट डिजाइन एंड मैनेजमेंट। माय नेम इज आयशा असलम एंड आई एम गोइंग टू बी योर होस्ट फॉर टुडेज सेशन। वेल, आवर टॉपिक इज करियर फॉर सक्सेस और सक्सेस फॉर अ करियर। मीट माय को होस्ट मिस्टर हमजा वसीम। Hello, Assalamu alaikum. My name is Hamza Wasim. I'm the program manager for the Faculty of Business and Management at IIDM. I'm the focal person for the BBA program. And I would like to tell you something about our guest speaker, who is Mr. Gohar Pirzadeh. He's the head of department for the Faculty of Business and Management. And he will explain to you about the career for success or successful career for the BBA. And this session is dedicated for this part only. I forward back to Aisha. Thank you, Hamza. Moving towards our key speaker, Mr. Gohar Pirzadeh. Assalamu alaikum, Mr. Gohar Pirzadeh. Assalamu alaikum, Aisha and Hamza, and thank you for having me here. Thank you so much for coming here. Well, अभी हमारे पास कुछ questions हैं inquiries के आपके लिए, तो वो हम start करते हैं। पहला question है जी, can anybody apply for a BBA? It means कि कोई भी क्या apply कर सकता है, कोई prerequisites हैं इसके लिए? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बिल्कुल बीबीए के लिए अप्लाई किया जा सकता है। द रिक्वायरमेंट दैट वी फॉलो एज पर द पॉलिसीज ऑफ द हायर एजुकेशन कमीशन HEC पाकिस्तान के अकॉर्डिंग 12 इयर्स ऑफ एजुकेशन होना चाहिए। उसमें आपके पास अगर इंटरमीडिएट ऑफ एनी सॉर्ट आईकॉम ICS FA या फिर A-levels किए हो या इक्विवेलेंट कोई और इंटरनेशनल क्वालिफिकेशन की हो तो यू कैन ज्वाइन। एज सच कोई भी रिक्विजिट नहीं है and that I think adds value to the whole concept of BBA. Unlike many other qualifications like you want to become a doctor, so you need to have an FSC pre-medical, or similarly you want to become an engineer, to aapka pre-engineering ke side pe hogi, A-levels mein bhi, CS ke subjects mein. BBA mein such nahi hai, but yes, it does help if you have good mathematics ke aapke skills ho, bahut acche na bhi ho, lekin agar behtar hai, if you are good in presentations, अगर आपके you enjoy interacting, talking to people, वो एक general skills आप कह सकते हैं, but as such कोई academic कोई prerequisite hard and fast नहीं। Right, okay. I have another question. What are the specializations for a BBA? Specializations, well, I have a very different view on specializations. लेकिन जहाँ तक specializations के options का question है, so one can specialize in marketing or human resource management or finance. Tino key areas hain, aur tino I guess I suppose are most important when it comes to specializing for a career. Ab mera jo first part tha answer ka ki why I believe specializations is a big question mark at undergraduate level, uski reason ye hai ki I feel and I think I believe that specializations is kind of narrowing down your learning, or wo undergraduate level pe it's little early for a specialized thing. Iske apne pros and cons hain, iske upar ek debate ho sakti hai. Positive side is ke student jab undergraduate mein hi entry level pe usko idea hota hai, usko confirm hota hai that this is what they want to end up at, whether it's marketing or it's human resources or anything else. डीमेरिट जो एक अच्छी उसके ऊपर ऐड हो सकता है वो ये कि अभी मुझे लगता है कि आपको मल्टीपल एस्पेक्ट्स सीखने की जरूरत होती है स्टूडेंट को अंडर ग्रेजुएट लेवल पे। जहाँ पे हम ये कह रहे हैं कि पहले कोई प्री रिक्विजिट नहीं है, वहाँ पे ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि बीबीए लेवल पे वो सारे एरियाज को, सारे फंक्शनल एरियाज को बेसिस, एंड बाय फंक्शनल एरिया आई मीन ऑल द बेसिक कोर एरियाज इंक्लूडिंग मार्केटिंग और फाइनेंस, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, क्वालिटी मैनेजमेंट, operations, any sort of these R&D, ये सारी वो चीजें हैं जो procurement, all those, तो इनको एक multiple एक knowledge को होना जरूरी है। आप over areas जरूर ले सकते हैं कोई ना कोई, so specializations भी इतनी available हैं, लेकिन one should specialize at postgraduate level, that's what I feel. Right, I have एक question मेरे mind में आ रहा है इसी के दौरान, क्या जो specialization है मैं वो किस चीज को मद्देनजर रखते हुए मतलब choose करनी चाहिए? जैसे आपने बताया HR है, marketing है, finance है, क्या आपका अपना interest होना चाहिए उस चीज में या फिर आपको market की demand के मुताबिक करना चाहिए? देखिए, इसके एक इसका जो एक traditional answer है जो हर दफा हम सुनते हैं वो तो ये है कि आप किससे पूछेंगे तो ये होता है कि जो आपका इंटरेस्ट है, जो आपका इंटरेस्ट है वो करें।
लेकिन मैं आई डोंट थिंक इट्स अ कंप्लीट आंसर टू इट. स्पेशलाइजेशन का मतलब है कि आपको दोनों फैक्टर्स इन में यू डेफिनेटली नीड टू सी व्हाट आर योर इंटरेस्ट्स एंड एट द सेम टाइम यू हैव टू मेक श्योर कि व्हाट आर द इंटरेस्ट ऑफ द मार्केट ऑफ द इंडस्ट्री ऑफ द कस्टमर्स ऑफ द पोटेंशियल जो आपके कंज्यूमर्स हैं आपने उनके इंटरेस्ट को भी जेहन में रखना. ये दोनों फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है. एक एक सब्जेक्ट की एक प्रोग्राम की चॉइस करते हुए एक फैकल्टी की चॉइस करते हुए कि मैंने बिजनेस में जाना है या मैंने इंजीनियरिंग में जाना है या मैंने मेडिसिन में जाना है या व्हाटएवर फील्ड वांट टू गो वहां पे तो आपके अपने इंटरेस्ट बड़े इंपॉर्टेंट हैं. आपको सोचना चाहिए एंड आई टोटली बिलीव कि जो आपका इंटरेस्ट है वही करना चाहिए. बट वंस यू हैव एंटर्ड दैट फील्ड आप उस फील्ड में आगे आप स्पेशलाइज करने का सोच रहे हैं तो यहाँ पे मुझे लगता है आपको दोनों फैक्टर्स देखने की जरूरत है. बोथ फैक्टर्स जिसमें पहला कि व्हाट इज योर इंटरेस्ट और दूसरा व्हाट इज द इंटरेस्ट ऑफ द पोटेंशियल मार्केट दोनों चीजों को जिम्मे रखे एंड अ बैलेंस अप्रोच के साथ यू शुड बी थिंकिंग ऑफ डूइंग. अब जो करना चाहे आपको देखना चाहिए कि मेरा इंटरेस्ट भी है और इसकी डिमांड भी है. सो दोनों फैक्टर्स को माइंड में रखना चाहिए. थैंक यू. Mr. Pirzada, I have one question for you relating to this part of the question from Aisha. That is, what are the skills then expected by the BBA graduate? जो स्टूडेंट्स बीबीए करना चाहते हैं और जब वो कर लेते हैं उनसे कौन सी एक्सपेक्टेशन इंडस्ट्री रखती है अबाउट द स्किल्स, क्योंकि हमने स्किल्स के ऊपर भी देखना होता है. थैंक यू फॉर पुटिंग इट अप हमजा. स्किल्स आई थिंक इज अ की वर्ड. अगर आप मुझसे ये पूछें कि व्हाट मेक्स दिस बीबीए एट स्टेप डिफरेंट फ्रॉम एनी अदर बीबीए प्रोग्राम व्हिच इज ऑफर्ड इन at absolutely prestigious universities, every institution is just absolutely fantastic. So what difference kya hai? Wo skill based skills are the key word here. Hamara aapko hamare jo teen learning domains hain kisi bhi cheez ko seekhne ke liye aap kuch bhi kisi bhi level of education pe seekh rahe to your learning domains remain the cognitive side jisko hum knowledge kehte hain. Fir uske baad knowledge fir you have the skills and then you have the attitude, the aptitude. ये तीन एरियाज हैं हमारे कुछ कुछ भी सीखते हुए किसी भी लेवल पे इन तीनों के ऊपर फोकस होना जरूरी है फ्रॉम द इंस्टीट्यूशन पर्सपेक्टिव फ्रॉम द टीचर पर्सपेक्टिव एंड फ्रॉम द स्टूडेंट्स पर्सपेक्टिव एज वेल. वो कह रहा है कि हमारा बीबीए जो अभी तक कन्वेंशनल जो अभी बन गया हुआ है मैं आपसे यूज करूँगा ट्रेडिशनल बीबीए जितने भी अभी हो रहे हैं वो नॉलेज फोकस्ड होता है. कुछ बहुत अच्छे होते हैं कुछ कम होते हैं बट नॉलेज का ज्यादा आइडिया ये होता है कि हमें नॉलेज देना. कोई भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं सेमेस्टर्स के अंदर पांच पांच छह सब्जेक्ट हैं और हर सब्जेक्ट में हमने स्टूडेंट्स को नॉलेज दी और शायद बहुत अच्छा भी हुआ. मसला ये है कि स्किल्स के ऊपर फोकस नहीं है एंड दैट इज वेयर द गैप इज एंड इट्स अ ह्यूज ह्यूज गैप. और यही रीजन है जो लोग बहुत सारे यंग फेलोज हु वांट टू स्टडी बिजनेस आर नाउ आजकल के दिनों में उनके ऊपर आई नो क्वाइट लॉट ऑफ देम जिनके पेरेंट्स प्रेशराइज करें कि बीबीए के बाद क्या करोगे जॉबलेस रहोगे जॉब भी मिलेगी ये मुझे फियर्स आ गए हैं. वो एक सबसे बड़ा रीजन ही ये है कि आपने सिर्फ नॉलेज फोकस कर दिया एक बहुत ही खूबसूरत एक अंडर ग्रेजुएट हो गया. इट हैज टू फोकस ऑन ऑल थ्री डोमेन्स. वो नॉलेज भी दे रहा हो वो स्किल्स भी दे रहा हो और वो एक राइट एटीट्यूड भी बिल्डअप कर रहा हो जो राइट एटीट्यूड के साथ वो परफॉर्म कर सके ग्रेजुएट इंडस्ट्री में. अब जो स्किल्स की आपने बात की स्किल्स का क्या मतलब है. स्किल्स का मतलब है कि एक काम को करना कैसे है उसके बारे में मुझे पता है इसका मतलब है मुझे नॉलेज है. बट इफ आई हैव डन इट ओवर टाइम टाइम एंड अगेन रिपीटेडली तो फिर इसका मतलब है कि मुझे वो करने का तरीका भी पता चल गया. बिल्कुल ऐसी जैसे मैं आपको बताऊं कि चाय कैसे बनाते हैं और मैं आपको हर रोज रेसिपी बताऊं तो आपको शायद रेसिपी यू नो यू लर्न इट बाय हार्ट लेकिन व्हेन इट कम्स टू एक्चुअली मेकिंग इट जब तक आप उसको खुद बनाएंगे नहीं उस नॉलेज को जब तक प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे स्किल्स के थ्रू तब तक वो नॉलेज कंप्लीट नहीं है वो एजुकेशन कंप्लीट नहीं है. और यही प्रॉब्लम है हमारे ट्रेडिशनल बीबीएस के अंदर कि आप उनको नॉलेज दे रहे हैं स्टूडेंट्स को और बहुत अच्छी नॉलेज दे रहे हैं नो डाउट अबाउट इट बहुत अच्छी. आई एम पार्ट ऑफ फैकल्टी इन अ लॉट ऑफ यूनिवर्सिटीज पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर में आई नो सभी बहुत अच्छा काम करें कुछ ज़्यादा बेहतर करें होंगे लेकिन सभी जो एक गैप को फिलअप नहीं कर रहे वो स्किल्स का है. स्किल्स का मतलब है फॉर मी स्किल्स आर कम्युनिकेशन स्किल्स एट द टॉप ऑफ द लिस्ट. टॉप ऑफ द लिस्ट मेरे लिए अगर मैं किसी एज अ एम्प्लॉयर भी मैं आपको बताऊं कि मैं जो एक चेक लिस्ट में देखता हूं कि आई हैव टू मार्क दिस स्किल एट द टॉप प्रायोरिटी वो कम्युनिकेशन. और कम्युनिकेशन स्किल्स का मतलब है कि आप अपने आइडियाज को
कितने इफेक्टिवली कम्युनिकेट कर सकते हैं टुगेदर पार्ट, कितना क्रिएटिवली प्रेजेंट कर सकते हैं, कितना आउट ऑफ बॉक्स सोच सकते हैं, कितने आपके फिर आपके क्रिटिकल स्किल्स, कितने आप एनालिसिस अच्छा कर सकते हैं. पीपल आर वी आवर इंस्टीट्यूशंस अनफॉर्चुनेटली नॉट एवरी वन बट अ लॉट ऑफ देम उस प्रॉब्लम सेंट्रिक अपने उनका एक फोकस हो गया है और प्रॉब्लम सेंट्रिक जो है वो हल नहीं होता. सोल्यूशन सेंट्रिक इज इट नीड्स इज द नीड ऑफ द आवर. इट हैज टू बी द अप्रोच फ्रॉम द टीचर्स फ्रॉम द फैकल्टी फ्रॉम द इंस्टीट्यूशंस. आप सिर्फ ये मत बताएं कि ये काम सीखते हुए ये डोंट्स हैं, उसके उसके डूज भी बताएं. डूज आप तभी बताते हैं जब आप एक्चुअली उनसे काम करवाते हैं प्रैक्टिकल. तो ये मसला है कि हम प्रैक्टिकल शायद कुछ प्रोजेक्ट्स की फॉर्म में थोड़ा बहुत अब एडअप हुआ है बट मुझे लगता है कि स्किल्स के ऊपर फोकस बहुत कम. तो ये वो सारे स्किल्स हैं जो आपको आपके कम्युनिकेशन स्किल्स, आपके एनालिटिकल स्किल्स, आपके क्रिटिकल स्किल्स, योर टीम बिल्डिंग स्किल्स, वर्किंग विद इन ग्रुप स्किल्स. आई टेल माय स्टूडेंट्स ऑल द टाइम कि जब हम कभी ग्रुप प्रोजेक्ट क्लासेस में देते हैं तो आई स्ट्रॉन्गली ऑब्जेक्ट टू दिस पॉइंट वेयर टीचर्स आस्क द स्टूडेंट्स टू चूज द ग्रुप्स ऑन देयर ओन. आप खुद से अपने ग्रुप बना लें क्लास में और ये ग्रुप प्रोजेक्ट करें. आई हैव स्ट्रिक्ट ऑब्जेक्शन टू दैट. तो उसकी रीजन ये है कि आप अंडर ग्रेजुएट लेवल पे इंस्टीट्यूशंस के अंदर जो हमारी ट्रेनिंग होती है, ये मैं इसको सिर्फ एजुकेशन नहीं कहता, आई थिंक इट्स अ ट्रेनिंग के 4 इयर्स का जो डी ए प्रोग्राम है, ये ट्रेनिंग के अंदर आप ट्रेन किसके लिए कर रहे हैं? आप ट्रेन कर रहे हैं रियल वर्ल्ड के लिए. तो उसमें क्या स्टूडेंट जब जॉब पे होंगे वो अपने एम्प्लॉयर को अपने टीम लीडर को कह सकते हैं कि मेरी टीम में आप ये लोग रखें मेरी चॉइस के तो फिर मैं काम करूँगा? ऐसा नहीं होता. सो यू गॉट टू लर्न टू वर्क विद एनीवन एंड एवरीवन. और यहाँ पे हम जो एटीट्यूड की मैं बात कर रहा था तीसरी आपको नॉलेज स्किल और एटीट्यूड की, यहाँ पे हम वो उसको सही तरीके से नर्चर नहीं होने दे रहे ट्रेडिशनल हमारे बीबी. सो ये सारे स्किल्स हैं जो आपको सिर्फ बीबी के लिए नहीं है बाय द वे. दीज आर द स्किल्स विच आर जेनेरिक फॉर एनी फॉर्म ऑफ अंडर ग्रेजुएट लेवल. आप किसी भी सब्जेक्ट में डिग्री पढ़ रहे हैं आपको उन्हीं सब्जेक्ट्स के रिलेटेड नॉलेज भी पता हो, स्किल्स भी हो और आपके पास राइट एटीट्यूड हो. राइट एटीट्यूड में आपको एटीट्यूड के ऊपर बहुत फोकस ज्यादा करना चाह रहा हूँ क्योंकि दिस इज वेयर वी आर वेरी वीक एट. हमारे एजुकेशन सिस्टम पूरा जो एक डिबेट है कि एज इट रियली अनफॉर्चुनेटली कोलैप्स्ड, उसकी एक रीजन ये है कि हमने एटीट्यूड बिल्डिंग के ऊपर फोकस बहुत कम कर. और बहरहाल स्किल्स ही आपके रिक्वेस्ट करते हैं सर. इसका मतलब ये है कि एट द एंड देयर इज अ इंडस्ट्री गैप between the academia and the industry, and that is because there is no practicality. We are not practically taught what will happen in the industry. We're just taught knowledge. To some extent, I would totally agree with you. और उसकी reason यही है कि इसको हम कहते हैं supply driven education. एक होता है demand driven education और एक है supply driven education. Unfortunately, हमारे system of education में we have gone to supply driven. हम demand driven के ऊपर नहीं हैं. Supply का मतलब क्या है? मेरे पास जितने स्टूडेंट्स ज्यादा आएंगे कि हमने ये क्वालिफिकेशन पढ़ना है, आई स्टार्टेड टीचिंग देम दैट क्वालिफिकेशन और वो सप्लाई जितनी आ रही है उसी के ऊपर बेस्ड मैं जनरेट कर रहा हूँ. डिमांड ड्रिवन ये है कि जो आपको डिमांड है. अब इंडस्ट्री में बीबीए की डिमांड डेफिनेटली है. आई कैन चैलेंज एनीवन जो ये कहता है कि बीबीए के बाद आपके पास जॉब्स नहीं है या अंडर आप अनएम्प्लॉयड रह जाएंगे, वो बिल्कुल गलत है. ये जहाँ पे बिजनेस होगी, जहाँ पे मार्केट होगी, जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन बिजनेस एक्टिविटीज कर रहे होंगे, उन सारी जगहों पे आपको वो लोग चाहिए जो उन एक्टिविटीज को रन कर सकें, एडमिनिस्टर कर सकें, मैनेज कर सकें, मार्केट कर सकें, फाइनेंस कर सकें एंड पूरा लिंकअप कर सकें. तो देर कुड नेवर बी अ शॉर्ट, नहीं हो सकता कभी भी इसके जो भी ये काम इसकी जो अट्रैक्शन है वो काम नहीं हो सकता. मसला ये है कि जो इंडस्ट्री की डिमांड है वो इंडस्ट्री को हमें देखने की जरूरत है. मैं आपको एज एन एम्प्लॉयर बता रहा हूँ, टेक वन साइड ऑफ मी एज अ एकेडमिशियन और दूसरी साइड एज एन एम्प्लॉयर, बिकॉज आई हैव इंटरव्यूड अ लॉट ऑफ पीपल फॉर सेवरल जॉब्स. एंड आई कैन टेल यू कि जब हम डिमांड ड्रिवन की बात करते हैं तो हम इंडस्ट्री की अंडर ग्रेजुएट लेवल पे हमारी डिमांड है, जो भी मार्केटिंग पढ़ के आ रहा है बच्चा, तो हमारी डिमांड है कि उसको सिर्फ ये ना पता हो कि मार्केटिंग की डेफिनेशन क्या है, उसको ये पता हो कि मार्केटिंग एक्चुअली उसके डिफरेंट जो एप्लीकेशन है, डिफरेंट जो प्रोसेस है, वो होते कैसे, उसको बेसिक्स का पता हो और उसको करना का भी काम करने का भी तरीका पता हो. अगर रिसर्च में उसको सिर्फ कॉन्सेप्ट्स का पता होगा तो काफी नहीं है, अनलेस एंड अंटिल दे हैव नॉट डन इट देमसेल्व्स. अगर उनको किसी भी एक चीज पे आप देख लें, अगर उन्होंने आर एंड डी करना है
दे हैव टू थिंक ऑफ अ प्रोजेक्ट जो एक किसी भी ऑप्शन का हो सकता है. जब तक वो रियल लाइफ में नहीं किया होगा वो चीज़ नहीं बन सकती. ये मैं आपको दोनों टॉट पोस्ट ग्रेजुएट लेवल भी पढ़ाया मैंने पाकिस्तान में भी और यूके में भी और अंडर ग्रेजुएट लेवल भी पढ़ाया. आई कैन टेल यू कि एक बहुत बड़ा डिफरेंस ये होता है कि वो साफ पता चल रहा होता है ऑन द फर्स्ट डे ऑफ द जॉब कि GPA बहुत अच्छा है, ट्रांसक्रिप्ट बहुत अच्छी है, कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर है, लेकिन प्रैक्टिकल चीज़ों के बारे में एक्चुअली इंडस्ट्री को ट्रेन करना पड़ता है. I feel sad when students who join after BBA and then they leave in 2 years time. Because पहले 2 साल मैं आपको अपने मैंने जो सीखा है अपने एक्सपीरियंस में अभी तक मैं आपको वो बता पहले 2 साल ऑर्गेनाइजेशन इज एक्चुअली स्पेंडिंग ऑन वो जो आपके जो सैलरी पैकेज वगैरह होते हैं वो तो होते हैं लेकिन एक्चुअली ऑर्गेनाइजेशन स्पेंड कर रही है. ऑर्गेनाइजेशन कर रही ना कर रही हो जो टीम लीडर है वो स्पेंड कर रहा हूँ 24 months उसके बाद इट स्टार्ट्स वर्किंग. और हमारे अब सिस्टम में चूंकि एक कॉर्पोरेट हमारा जो ये अमेरिकनाइज्ड थिंकिंग बहुत ज़्यादा आ गई है वो 2 साल जब आप सीखते हैं तो वो जो यंग फेलो स्टार्ट्स थिंकिंग ऑफ मूविंग टू अनदर ऑर्गेनाइजेशन कुछ थोड़े ज़्यादा पसंद विच इज अनफॉर्चुनेट बट दैट्स दैट आई विल बी ड्रिवन अवे टू अनदर कॉन्सेप्ट. सॉरी आपकी आई होप आई हैव बीन एबल टू आंसर योर क्वेश्चन. You have explained it very in much detail. That's very good. Thank you for the answer. Okay. Agla question, Sarji, is BBA a good program for a females? बिल्कुल, absolutely. I don't think there could be any career आज के टाइम में जो आप के लिए आप कह सकें कि ये females के लिए बेहतर नहीं है. I can't frankly think of any career, by the way, ranging from our health sector to armed forces or to air force mein. Matlab ye wo wali cheeze hain usually ek bada strong stigma hota tha ki ye shayad ek male domination in careers mein bahut zyada hogi, lekin time ke sath sath we proven it wrong. Aur humne na sirf वैसे तो दुनिया में इसका concept बहुत ज्यादा है, the whole world is working पूरे इस पर बहुत ज्यादा फोकस भी रहा है, अभी भी है. हमारे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उस पर बहुत फोकस है ऑन जेंडर इक्विटी और जेंडर इक्वालिटी दोनों पे. लेकिन आई वांट टू स्पेसिफिकली कहना चाहिए एडमायर पाकिस्तान फॉर दैट. और उसकी एडमिरेशन की रीजन ये है कि वी हैव अ लॉट मोर रीजंस व्हेन वी कंपेयर इट विद द अदर वर्ल्ड टू फील रियली प्राउड ऑफ द फैक्ट दैट पाकिस्तान में इस मुल्क में हर रिस्पेक्टेबल प्रोफेशन के लिए फीमेल्स ने ना सिर्फ उसको ऑप्ट किया दे हैव प्रूवन टू बी द बेस्ट चॉइसेस. आपका यू आर द कंट्री जिसकी दुनिया की सबसे पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर इस्लामिक यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर. उसके अलावा हमने सबसे यंगेस्ट जो हमारा नोबेल प्राइज होल्डर है फीमेल हमारे. तो ये बहुत लंबा एक सफर है जो हमने तय किया है और उसमें बहुत पॉजिटिव इट्स बीन वेरी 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 पॉजिटिव. और दूसरी बात बीबीए की जब आपने बात की है तो बीबीए का तो मतलब ही मैनेजमेंट है. इट्स लर्निंग एडमिनिस्ट्रेशन लर्निंग मैनेजमेंट. अब आपने कहा कि फीमेल्स के लिए करियर ठीक है या नहीं है. मेरा आंसर इसमें ये होता है कि एवरी फीमेल इज बेसिकली परफॉर्मिंग व्हाट एडमिनिस्ट्रेटर और मैनेजर डज. एवरी फीमेल डिग्री हो या ना, क्योंकि आपकी मैनेजमेंट का सबसे जो एक कहना चाहिए कि बेसिक इम्प्लीकेशन है वो आपके घर से. सो घरों की मैनेजमेंट फीमेल्स ही कर रही है. बाप या जो मेल फिगर्स होते हैं वो तो अपने जॉब्स पे होते हैं. उस टेकिंग केयर ऑफ थिंग्स एडमिनिस्टर कौन कर रहा है, सारा वही है. खर्चा कौन कर रहा है, किचन कौन चला रहा है, फाइनेंस सारा वो फीमेल्स कर रही होती है. किसको कहाँ पे यूज करना है, किस चीज को कहाँ यूटिलाइज करना है, वो जो यूटिलिटी ऑफ थिंग्स है और रिसोर्सेज है चाहे वो ह्यूमन रिसोर्स के फॉर्म में हो या एक्टिविटी रिसोर्सेज की, फीमेल्स आर डूइंग इट. सो एक तो ये कि उनको एक बेसिक सेंस बहुत स्ट्रांग होती है विच इज नेचुरल फीमेल्स में. और दूसरा फिर ये कि उनको उनको शौक भी होता है पढ़ने. यहाँ पे मैं आई डोंट वांट टू एसोसिएट एनी स्टिग्मा हियर बट जनरली मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि फीमेल्स आर मोर इनटू रीडिंग, दे मोर इनटू रिसर्चिंग. रिसर्च की तो वैसे ही उनको एक बहुत ज्यादा एक इंस्टिंक्ट होता है. सो बेसिकली ये एक फैक्टर है. फिर ओवर द इयर्स मेरा एज अ टीचर भी एक्सपीरियंस सारे पब्लिक प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज में द नंबर ऑफ फीमेल्स हैव डोमिनेंटली आउटफॉल द नंबर ऑफ मेल एम्प्लॉयज एमफिल लेवल तक डॉक्टरेट लेवल तक.
Definitely, I think females are very good when it comes to management, when it comes to taking decisions, resilient decisions. हम पहले भी शायद बात कर चुके हैं यही कोविड के अंदर जो केस स्टडीज अप्लाई कर रहे हैं चार से पांच कंट्रीज फॉर एक्सेलेंटली देयर ऑल के प्रीमियर्स हैं वो फीमेल्स वो सारे दे हैव प्रूवन वंस अगेन क्योंकि ये जब क्राइसिस के टाइम पे आपकी लीडरशिप का पता चलता है अगर आपने किसी भी लीडरशिप को टेस्ट करना हो किसी भी लेवल पे तो वो आम नॉर्मल डेज में टेस्ट नहीं हो सकती वो क्राइसिस के टाइम पे पता चलता है कि डिसीजन मेकिंग कितनी अच्छी है और पीपल फैक्टर कितना स्ट्रांग है सस्टेनेबिलिटी कितनी है कितने आपने अपने रिस्क कैलकुलेशन कितना अच्छा किया हुआ ये सारे क्राइसिस के टाइम पे आपको पता चल रहा होता है और फीमेल्स आर प्रूवन ये तो अभी आई थिंक दिस इज द लेटेस्ट वन एग्जांपल इस चीज के लिए सो आई स्ट्रांगली आंसरिंग योर क्वेश्चन आई स्ट्रांगली एक्नॉलेज एंड आई स्ट्रांगली एडवाइस फीमेल स्टूडेंट्स टू टेक दिस करियर वेरी वेरी सीरियसली आपने कुछ भी हमेशा अपने मैं जब बात कर रहा होता हूँ फीमेल स्टूडेंट्स से उनको यही कहता हूँ कि शायद आपके माइंड में बिल्कुल क्लियर आपका फ्यूचर आपके माइंड में बैठा हो कैसे कर ली है और बीए करना है और बीए के बाद शादी होनी है और मैंने कभी जॉब नहीं करी नॉर्मली हो सकता है कुछ फीमेल ऐसा सोचती हूँ सोचती हूँ पता है इसका उसके लिए भी मैं कहता हूँ कि आपने उनको पेरेंट्स को भी कहता हूँ कि अगर आपने बीए के बाद जॉब नहीं भी करी दैट इज फाइन लेकिन आप अपनी डिग्री जो है वो स्किल बेस्ड अपनी डिग्री वो करें जो आप कभी भी जरूरत पड़े इन लाइफ कभी भी तो वो जो आम बीए जो एग्जाम से एक महीना पहले आपने एकेडमी जाके तैयारी करके देके उस डिग्री का फायदा नहीं जब तक आपको स्किल्स नहीं इनहांस हो रहे नॉलेज स्किल और एटीट्यूड तीनों चीजें जब तक डेवलप नहीं आई स्ट्रांगली रिकमेंड फीमेल्स टू टेक अ बीए एज इट इज राइट यू मीन टू से कि फीमेल्स जो सा है मल्टी टास्क भी बहुत अच्छी होती हैं और वो बड़े सारे जैसे आप बता रहे हैं घर की मैनेजमेंट भी है इसके अलावा कहीं पे भी जाती हैं और भी एब्सोल्युटली आई कैन टेल यू मैं सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहा हूं एक एक हमारे वर्किंग हमारी मेरी कोलीग्स हैं या मेरे फ्रेंड्स हैं बहुत सारे आई नो आप भी जानते होंगे जो फीमेल्स जो द वर्किंग फीमेल दे एक्चुअली डू टू जॉब्स और बोथ फुल टाइम But this is not an easy job. This is not an easy way of doing. Pakistani context में तो एक female आपको full time job भी करी होती है उसके साथ साथ उसके job के बीच में अपने बच्चों को भी देखना है उसने अपने आजकल तो हो सकता है cooking भी खुद करनी पड़ रही हो बहुत सारी females को सारे काम देखने हो तो I think females are बिल्कुल multitasking उनकी बहुत अच्छी होती है और उनकी decision making बहुत अच्छी होती है और हमारे decision making में एक हम पढ़ते हैं एक अभी टाइम नहीं है वरना हॉस्टेट की थेरी है जिसमें वो कहता है कि दुनिया के सारे कंट्रीज को आप डिफरेंट फैक्टर्स पे डिवाइड कर सकते हैं इट्स वेरी इंटरेस्टिंग और उसमें से एक फैक्टर जो है वो है यू नो हाउ डू यू टेक अप डिसीजंस और आपके डिसीजंस जो है वो कितने मैस्कुलिन इन नेचर होते हैं फेमिनिन इन नेचर होते हैं फेमिनिन नेचर डिसीजंस का मतलब ये है कि जहाँ पे आप सर्विसेज को बहुत फोकस करते हैं आप लोगों की स्टेट के अंदर लोगों की हेल्थ को एजुकेशन को पर्सनल केयर को आप उनको फोकस कर रहे हैं और जो मैस्कुलिन अप्रोच है वो ज्यादा बिजनेस डेवलपमेंट इकोनॉमी उस साइड पे ज्यादा होती है और यही मैंने आपको रीजन दिया कि कोविड के वो जो डील विद कोविड फोर कंट्रीज फाइव कंट्रीज नाउ बल्कि जो फोर कंट्रीज जो फीमेल लीड कर लीड कर और दे हैव टेकन एब्सोल्युटली फैंटास्टिक डिसीजंस राइट एक और क्वेश्चन हमारे पास अभी आया है वो है जी व्हाट इज द स्कोप ऑफ पाकिस्तानी बीबीए इन BBA degree in other countries. Okay, this there could be various answer to this question. एक तो जो आपके generic answer है वो तो यही होगा कि पाकिस्तान का बिल्कुल scope है और अगर आप एक legal perspective से बात करें या अगर आप एक from the एक बिल्कुल general idea में तो बिल्कुल तो HEC recognize करता है इसको और उसके base पे even You can go study abroad अगर आप इनसे चाहिए हो आपकी पूरी अटेस्टेशन एवरीथिंग दैट विल बी डन ये तो हो गया जेनेरिक क्वेश्चन लेकिन जो मेरा आंसर इसका होगा एक्चुअल वो ये है कि दुनिया में आपके पास अगर स्किल्स हैं ये मैं आपको अगेन आई कैन टेल यू ऑन माई एक्सपीरियंस एंड माई एक्सपोजर आई बीन टू अ लॉट ऑफ कंट्रीज व्हेनेवर आई गो आई टेंड टू सी कि जो उनका वर्किंग क्लास है वो क्या कर रहे हैं कैसा है are they happy or not you know people who you usually see on the streets generally possible chalta hai ke how are they going how are they doing with their lives normally
अगर आपके पास स्किल्स हैं तो आपको कोई रिजेक्ट नहीं करेगा. आपके पास स्किल्स हैं, एवरीबडी वुड वांट टू टेक यू. अगर आपके पास स्किल्स नहीं है, तीनों नहीं है वैसे तो, नॉलेज स्किल एटीट्यूड तीनों होने चाहिए, लेकिन स्किल्स के ऊपर मैं ज्यादा फोकस करूँगा. स्किल्स हैं तो आपको एवरीबडी वुड एक्सेप्ट. आप ये देख लें, इसको आप हम ब्रेन ब्रेन कहते हैं, और आप दुनिया के सारे, चाहे वो यूएसए हो, कैनेडा हो, ऑस्ट्रेलिया हो, इंग्लैंड हो, यूरोप में जनरली हो, आजकल जर्मनी में बहुत ज्यादा फ्रेंड है, या इधर हमारे फार ईस्ट की साइड में भी, मिडिल ईस्ट में भी, क्यों लोग बाहर जाके सेटल होते हैं? किनको सारे इमिग्रेशन की फैसिलिटीज मिल रही है, किनको एक्नॉलेज किया जा रहा है कि वो आए और अटेंड करें और सेटल इन दोस कंट्रीज. ये वो लोग हैं जिनके पास स्किल्स हैं. सो स्किल्स के, जिनके पास स्किल्स हैं, नो वन वुड से नो टू दैट, वुड नॉट टेक अप. अगर आपके पास स्किल्स हैं, डिग्री सिर्फ होना काफी नहीं है, ट्रस्ट मी. यहाँ पे शायद पौने चार चार लाख के करीब ग्रेजुएट्स निकलते हैं एनुअली. सारे के सारे इंपॉर्टेंट नहीं होंगे, लेकिन दोस्त जिनके प्रोफाइल्स बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, जिनके पास स्किल्स बड़े अच्छे हैं और जो उसको डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं. और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, द फ्लो ऑफ द करियर. हम इसको कहते हैं करियर मैपिंग. ये एक हमारे यंग स्टूडेंट्स को, चाहे वो किसी भी फील्ड में जा रहे हैं, सिर्फ बिजनेस के लिए नहीं, एनी फील्ड करियर इन देयर लाइफ, वो फ्लो नजर आना चाहिए आपके आपके करिकुलम में, टाइम आपके रेज्यूमे में, आपके सीवी में. वो एक कोहेशन नजर आनी चाहिए कि आपने ये करना था जो भी आपने आज किया है, और उसके लिए बैक डेट्स पे उसको एक फ्लो नजर आए कि दिस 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 इज व्हाट यू हैव डन, योर अचीवमेंट शुड बी देयर, योर प्रोजेक्ट्स. अगर आपने अंडर ग्रेजुएट लेवल पे तो बहुत सारा एक्सपीरियंस ऑब्वियसली नहीं होता, तो आपके प्रोजेक्ट्स वो डिटरमिन कर रहे होते हैं कि आपका क्या इंटरेस्ट है और किसमें आपने स्पेशलाइज किया. योर इंटर्नशिप्स, प्रोजेक्ट्स की जब बात करता हूँ तो मैं अगेन ट्रेडिशनल ये के प्रोजेक्ट्स की बात नहीं कर रहा. इसमें आपको एक प्रोजेक्ट मिला एक एबीसी ऑर्गेनाइजेशन का, नेट से आपने देख के लिख लिया, कॉपी पेस्ट किया, रिपोर्ट बना के दे दी. दैट इज नॉट अ प्रोजेक्ट फॉर मी. मैं उसको प्रोजेक्ट नहीं कहता, अनलेस स्टूडेंट डजंट गो आउट ऑफ द क्लासरूम. देखिए ट्रेनिंग जो होती है ना, जब मैं कहता हूँ ना एजुकेशन एंड ट्रेनिंग, तो वो क्लासरूम के अंदर एक हमारे जो बीबीएस की जो आपकी क्लासेस हो रही होती है 20-24 आवर्स 25 up to 30 आवर्स अभी, आई सपोज ये सारी, तो आपकी वो नॉलेज मिल गया. आप उस नॉलेज को जब तक आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे होंगे आउट ऑफ द क्लासरूम, तो ट्रेनिंग बिगिंस देयर. जब तक वो प्रोजेक्ट्स इंडस्ट्री में जाके नहीं किए गए होंगे प्रैक्टिकली, उस वक्त तक वो उसकी बात नहीं करेंगे. ये नजर आना चाहिए बिल्कुल पाकिस्तान से बाहर. आपके पास पूरी दुनिया, मैं तो इसको बहुत इनकरेज करता हूँ, पाकिस्तान, द होल वर्ल्ड इज योर पोटेंशियल एम्प्लॉयर. गॉन आर द डेज जब लोग कहते थे कि बस एक डिग्री मिल गई और डिग्री लेने के बाद मुझे जॉब मिल जाएगी एंड लाइफ विल बी सॉर्टेड. नो, इट डजंट वर्क लाइक दैट. यू नीड टू हैव स्किल्स, और कंटिन्यूअस बेसिस के ऊपर अपग्रेडेशन की जरूरत होती है, कंटिन्यूअस बेसिस के ऊपर. जस्ट लाइक एनी कंप्यूटर आईटी के एक्सपर्ट के लिए चीजें बदल रही होती है, उनको अपने आप को अपडेट करना, हर फील्ड में ये चीज चल रही होती है. आपको शॉर्ट कोर्सेज करने चाहिए, सर्टिफिकेट्स करने चाहिए बीबीए के साथ और बीबीए के बाद. आजकल तो ऑनलाइन बहुत सारे ऑप्शन है, वो आपकी सीवी एनरिच करते हैं. एक होती है जस्ट नॉर्मल सीवी और एक है रिच सीवी. नॉर्मल सीवी वही होगी जो हर दूसरे बीबीए ग्रेजुएट की है, और वो ऐसी होती है कि अब मुझे मेरे माइंड में मुझे ना वो कितनी दफा देखिए वो बैठ गया है. शुरू में आप दो लाइनें लिख देते हैं अपनी, मेरा प्रोफाइल किया है, फिर आपका सारा वो बायोडाटा, उसके बाद अपनी प्रोजेक्ट्स. ये तो नॉर्मल सीवी है, बट वुड मेक इट स्टैंड आउट वुड बी दोस एक्स्ट्रा थिंग्स, दोस थिंग्स दैट यू वुड वांट टू ऐड इन देयर. और वो आपके आपके स्किल्स के ऊपर कैसे आपने फोकस किया, कम्युनिकेशन के आपने अगर कोई कोर्सेज किए तो वो आपके मेंशन होने चाहिए. शॉर्ट कोर्सेज, प्रोफेशनल कोर्सेज, ऑनलाइन ट्रेनिंग्स, योर प्रैक्टिकल एक्सपोजर, योर इंटर्नशिप्स और यू नो वर्क एक्सपीरियंस, चाहे वो ऑनलाइन हो, चाहे होम बेस्ड हो, चाहे पार्ट टाइम, नजर आना चाहिए उन चीजों पर. और फिर रिसर्च को अपनी आदत बनाएं. ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम हमारे मुल्क में, हमारे एजुकेशन सिस्टम में जो ओवर द ईयर्स डेवलप हुआ है कि हमने रिसर्च को छोड़ दी. हम उसे कहते हैं नॉर्मली के व्हाई डू वी री इन्वेंट द व्हील, उसके अंदर छुप जाते हैं कि भाई एक चीज हुई हुई है तो बस वही ठीक है, हम नया सिरे से क्यों उस पर काम करें. रिसर्च इज द की थिंग आज के दौर में, और आने वाले टाइम्स पे सक्सेसफुल वो लोग होंगे जिनके रिसर्च स्किल्स बहुत अच्छी हैं. जो चीज़ों को हम क्यों चाइना की एग्जांपल लेते हैं हर दफा, आप चाइना को एक नेशंस की टाइम लाइफ के अंदर हाफ सेंचुरी 5 डेकेड्स को बड़ी चीज़ नहीं होती, इंसान के लिए हो सकते हैं 50 साल बहुत ज़्यादा,
लेकिन जब आप कॉमो की लाइफ देख रहे थे तो 50 साल की बड़ी चीज नहीं होती। सो 50 साल पहले के चाइना में और अपने आप जरा जरा स्टडी करें, यू विल सी द यू विल गेट द आंसर। उन्होंने रीइन्वेंट ईल को किया, रिसर्च किया, हर चीज को और एफिशिएंट और एफिशिएंट। एफिशिएंट का क्या मतलब, मैं ये पैन 100 रुपीज में बना लेता, हमारी इकोनॉमी हमारा माइंड सेट जो है वो इस पे भी हैप्पी कि बस 100 रुपए में बन रहा है तो बन रहा। रीइन्वेंट का मतलब है कि आप इसको 100 से 90 पे कैसे लेके आएंगे विद द सेम क्वालिटी, मतलब भी बेटर क्वालिटी। ये चीजें आपको रिसर्च से फर्दर आप मजीद प्रोबिंग कैसे करें, इसके लिए ये भी मुझे लगता है एक बहुत बड़ी जरूरत है जो हमें इंटरनेशनल एडवायर लेके आती है। इसमें आप जैसे कह रहे हैं रिसर्च की वाली स्किल का होना बड़ा जरूरी है, उसको एक रूटीन बनानी चाहिए एज ए नेशन भी, और इसके अलावा कंसिस्टेंसी के बारे में आपका क्या ख्याल है, कंसिस्टेंसी का कितना रोल है किसी भी सक्सेस के लिए? बिल्कुल कंसिस्टेंट, देखिए मैं कंसिस्टेंसी, मेरे लिए कंसिस्टेंसी की डेफिनेशन थोड़ी सी डिफरेंट है। कंसिस्टेंट होना बहुत जरूरी है, कंसिस्टेंसी भी जरूरी है, परसिस्टेंट होना भी बहुत जरूरी है, ये दोनों बहुत जरूरी है। लेकिन फॉर मी मुझे ऐसा लगता है कि डिसिप्लिन होना चाहिए, आई थिंक डिसिप्लिन इज रिक्वायर्ड। अगर आप डिसिप्लिन हैं तो आप में आप कंसिस्टेंट भी होंगे और आप परसिस्टेंट भी होंगे, आप सेल्फ मोटिवेटेड भी होंगे, आप अपने टास्क को डेडलाइंस को मीट करने में भी बड़े एक्टिव होंगे। तो डिसिप्लिन का क्या मतलब है, डिसिप्लिन का मतलब है कि एक रेगुलर पैटर्न हो, ये नेचर कहती है, दिस इज नेचुरल, दिस इज ऑर्गेनिक वे ऑफ डूइंग थिंग्स, कि आपका एक पैटर्न हो और वो पैटर्न क्लियरली आप उसको फॉलो करें। वो किसी भी चीज में हो सकता है, वो आपकी स्लीपिंग टाइमिंग के अंदर हो सकता है, आपके ईटिंग हैबिट्स में हो सकता है, आपके एक्सरसाइज के अंदर हो सकता है, योर स्टडी, योर रिसर्च आवर्स, किसी भी चीज, एंटरटेनमेंट में भी, स्पोर्ट्स में भी, टाइम दैट यू वुड वांट टू स्पेंड विद योर फ्रेंड्स और विद योर फैमिली, वो भी things that you would do for your own self, you want to listen to music, you want to watch a series, whatever you do, sab cheezon ko kare lekin discipline hona chahiye. Agar wo discipline nahi hoga, kyunki balance life mein sabse zaruri hai har cheez, agar if you ask me one thing that we develop in our personality, to wo ek cheez jo sabse minimum required hai wo balance. Ab har cheez ke liye balance rakhiye aur phir discipline, to aap consistent bhi honge aur persistent. Now I'm moving toward my co-host, Mr. Hamza. He has some questions. Thank you, Aisha. Sir, by just looking into your answer and everything, everyone wants to be successful. Everyone is expecting a salary. But my question for you is, how can we change this by contributing into our own societies, our own communities, and even for the country of Pakistan? Like you just said in your previous question that everyone wants to grow abroad. Har banda bahar jana chahta hai, Canada jana chahta hai, UK jana chahta hai, wo wahan jaake padhna chahta hai, wahan jaake kamana chahta hai, wo Pakistan ke bare mein nahi sochta, wo apni country mein wapas aake contribute nahi karna chahta. Agar BBA wo karta hai, to how can he contribute to his community, to his society and to his own country? Achha, Hamza, I tend to slightly disagree with one part of the question, but the question is very good. Ek to ye ke not everyone who is abroad and is overseas or who they don't want to come and work, serve back in Pakistan, aisa nahi hai. Bahut sare log hain jo serve karte hain aur karna chahte hain, abhi bhi kar rahe hain. Aur I give my own example. I had the opportunity to live there and to permanently settle there in UK, and I don't have any regret of that. Uski dekhen jo aapne jo pehla aapne question, I think this is the link with the second question. Jo aapne kaha ki ek BBA ke liye ek degree ke kar liya BBA, to what impact could it had on the kya change leke aa sakte hai society pe, kya aa sakta hai community pe? Change aapka sabse pehla jo karte hain wo, jo mujhe lagta hai institutions ko aur students ko dono ko follow karna chahiye, wo change kabhi bhi कोई कॉलेज या कोई यूनिवर्सिटी नहीं आ सकती, कोई चेंज या आपकी वजह से किसी और पे नहीं आ सकता. चेंज आप सिर्फ अपने आप में कर सकते हैं. यू कैन चेंज, यू कैन ब्रिंग द चेंज विद इन, जिसे कहते हैं चेंज विद इन. दैट्स अ वेरी की कॉन्सेप्ट, वेरी स्ट्रॉन्ग वर्ड.
सो चेंज विद इन बड़ा जरूरी है, और इंस्टीट्यूशंस और यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस कर क्या सकते हैं, वो आपका वो जो रास्ता है उस रास्ते तक, उस मंजिल तक पहुंचने के लिए रास्ता आसान कर सकते हैं। मुझे मुझे फील होता है कि हम जो ट्रैवल करते हैं, कोई भी इंसान ट्रैवल करता है, तो वो ट्रैवल दो तरह का होता है। एक वो है जो आप आउटवर्डली ट्रैवल कर रहे हैं, यू वांट टू गो टू एवरी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। आई लव ट्रैवलिंग, सो आई एम श्योर बाकी लोग भी बहुत करना चाहते होंगे। सो वो आप आउटवर्डली ट्रैवल कर रहे होते हैं, वो आउटवर्डली ट्रैवल सिर्फ हाफ की ट्रैवल है। अगर आपने एक्चुअल सीखना है ट्रैवल से, तो वो इनवर्ड ट्रैवल भी बड़ा जरूरी है। जितना रास्ता आप बाहर अपनी लाइफ में, जिंदगी में ट्रेवल करते हैं, अपने घर से ऑफिस तक, या अपने कहीं और जाना हो, या किसी हिल स्टेशन पे, या किसी हॉलीडेज पे, उतना ही ट्रेवल आपको इनवर्ड भी करना बहुत जरूरी। यू आर ग्लोबल यूनिवर्स कम डू इट। सो आप जब अपने अंदर चेंज लेके आते हैं, तो चेंज बाहर आता है। ये पॉसिबल नहीं है, दिस वुड बी अननेचुरल दैट इफ यू यू चेंज फ्रॉम द इनसाइड, तो आपके सराउंडिंग्स चेंज होंगे। इट इज नॉट पॉसिबल। तो कमिंग टू योर क्वेश्चन, BBA हो या कोई और क्वालिफिकेशन, व्हाटएवर वी टेंड टू डू हियर स्टेप, उसमें कोशिश की जाती है कि एक इंटरनल वॉइस को रेज अप किया जाए और इनकरेज किया जाता है स्टूडेंट्स स्पीक आउट करें, बोलें। उसके लिए ऑब्वियसली इन लिमिट्स ऑफ डिसिप्लिन, रिस्पेक्ट एंड सोशल वैल्यूज बड़े जरूरी हैं। क्योंकि जब हम किसी भी चीज़ को, इस पर कहता ना कि बैलेंस, मैंने आपको बात की कि बैलेंस के बगैर कोई भी चीज़ कम्प्लीट नहीं होती। जब हम ये कहते हैं कि अपने अपने लिए वॉइस रेज करो और वो करो ये करो, तो वो फिर अगर बैलेंस उसमें भी छोड़ने के आप, तो फिर अनफॉर्चुनेट इवेंट्स भी होंगे, अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स भी होंगे जो हमारे यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में इन द पास्ट हुए, वायलेंट किस्म के और नॉन टॉलरेंट एटीट्यूड बिल्डअप होगा। बैलेंस इज रिक्वायर्ड और चेंज ग्रेजुअल होते हैं। आई बिलीव इन एवोल्यूशन, आई डोंट बिलीव इन रेवोल्यूशंस पर्सनली, एंड आई बिलीव एवोल्यूशन की प्रोसेस का मतलब ये है कि आपका You learn step by step. You try to connect the dots. आप एक एक step पे कुछ ना कुछ नया learn करते हैं, and then you become what you become in life. So colleges or universities, 4 years कोई undergraduate program में, they play the vital role. Transformation of society में आज के time में जितना focus हम schools को देते हैं या आपके primary basic education को देते हैं, मेरे ख्याल से उतना ही focus या शायद उससे ज़्यादा फर्दर एजुकेशन को और हायर एजुकेशन को बढ़ाते हैं। कि आप सिर्फ नॉलेज ना दें, फिर वही बात करूंगा, उनको स्किल्स भी दें और एटीट्यूड दें। एटीट्यूड, राइट एटीट्यूड विल ब्रिंग अ वेरी पॉजिटिव चेंज। और वो राइट एटीट्यूड यही है कि यू स्टार्ट चेंजिंग योरसेल्फ फर्स्ट एंड देन यू विल सी थिंग्स विल गो विद द फ्लो। एब्सोल्युटली, थैंक यू सर, दैट वाज अ वेरी डिटेल्ड आप जो भी काम कर रहे हैं, जो भी आपका प्रोफेशन, जो भी आप अपने प्रोफेशन को ईमानदारी से करें, ऑनेस्टी अपने उस काम में ले आए, तो ये पॉसिबल नहीं है कि आपको पॉजिटिव चेंज आए। कोई भी काम कर रहे हैं, ये सिर्फ एक प्राइम मिनिस्टर के लिए या एक गवर्नमेंट के लिए नहीं है, ये हर एक के लिए है, जो टीचर के लिए भी है, एक पुलिस ऑफिसर के लिए भी है, एक इंजीनियर के लिए भी है, एक डॉक्टर के लिए भी है, एक स्टूडेंट के लिए भी है, एवरीबडी। आप जो भी काम कर रहे हैं, आप उसको ईमानदारी से करना शुरू करें, आप देखेंगे चीज़ें बदल जाएंगी और बहुत चेंज ऐसे क्विक। उसके लिए लेकिन जो जरूरत है, मैंने आपको वही कहा कि इनवर्ड चेंज की जरूरत है। आप कभी भी आउटवर्ड भी विद अ स्टिक इन द हैंड, यू कैन नॉट जस्ट मेक पीपल डू व्हाट यू वांट टू डू, जब तक वो दिल से नहीं रुके वो आएगा। तो उसके लिए जरूरी है कि इनवर्ड चेंज हो, और वो इंस्टीट्यूशंस क्या कर सकते हैं, इंस्पायर कर सकते। एक यूनिवर्सिटी, कॉलेज, एक पढ़ने की जगह, एक मदरसा, एक स्कूल, कोई भी जगह हो, उसके अंदर जब तक आप इंस्पायर नहीं करते उस स्टूडेंट को, उस वक्त तक उसका फायदा नहीं है काम में। इंस्पायर का क्या मतलब है कि यू नो यू इनगाइड देम टू डू व्हाट दे वांट टू बिकम इन लाइफ। उनको ये एक हौसला दें और उनके अंदर एक वो कहना चाहिए कि एक स्पिरिट डेवलप हो कि वी कैन एक्चुअली अचीव जो हम करना चाहते हैं इन लाइफ। सो अचीवमेंट की जब सेंस आपके अंदर डेवलप हो जाएगी कि आप बिल्कुल कर सकते हैं,
एग्जाम्पल्स होनी चाहिए, एलुमनाई स्टूडेंट्स की एग्जाम्पल होनी चाहिए, या जनरली सोसाइटी की, अगर ये लोग कर सकते तो आप भी कर सकते. वो जो कैन डू एटीट्यूड है वो बहुत हेल्प करता है, इट हेल्प्स अ लॉट. तो उससे ये फिर तो बहुत एक चेन डेवलप हो जाएगी. Thank you for that. So basically, we are change agents, and we want gradual change, and we want guidance from our own universities and education. And I think your answer has summed up it a lot. I would like to forward my last questions to Aisha. She has a few questions. Aisha, will you? Thank you, Hamza. Well, what would you suggest? Smart work or hard work? Okay, obviously smart work is more required, but hard work bhi kahin na kahin pe chahiye hota hai. Dekhiye isko main bilkul aise hi hai jaise aapne ek you have to aapne koi pauda lagana hai, ab usme smart work bhi hoga hard work bhi hoga. Initial stage ke upar aapne kaam zyada karna padega, chahe physical kaam bhi zyada ho. Uske baad aapko dekhna hoga ki uske baad aap uski care kaise karte hain, yahan pe aapki smartness aati hai, kaise aap usko beat kar rahe hain, kaise aap usko पानी लग दे रहे हैं, बाकी जो भी उसकी पूरी वो जो नेचर और नर्चर है वो दोनों हैंड्स इन हैंड चल रहे होते हैं. तो एट टाइम्स यू हैव टू हैव हार्ड वर्क अप्रोच, लेकिन आज की दुनिया में यही कहा जाता है कि स्मार्ट वर्क, और स्मार्ट वर्क का मतलब ही है कि आप कितने इफेक्टिव भी और कितने एफिशिएंट भी काम करते हैं. ये सिर्फ काम का होना काफ़ी नहीं है, आपने कितना स्मार्टली किया, कितने कम टाइम में किया, कितना लीस्ट उसको इकोनॉमिकल बनाया, कितना आपने उसके अपने मार्जिन कैसे मजीद डेवलप किए, प्रॉफिट कितना मैक्सिमाइज हुआ, सिंपल सिंपल टर्म्स. सो यस, बोथ आर इंपॉर्टेंट. या राइट. ओके, अनदर क्वेश्चन, व्हाई शुड वन चूज बीबीए एज अ करियर व्हेन देयर आर मेनी अदर ऑप्शंस अवेलेबल व्हिच आर रिक्वायर्ड इन इंडस्ट्री? देखिए, इसका तो हम पहले बात कर चुके हैं, जो मैंने आपसे कहा कि ऑर्गेनाइजेशंस दुनिया में, पाकिस्तान की बाकी दुनिया की तरह हमारे मुल्क में भी एवरी ईयर चेंबर ऑफ कॉमर्स के जो इंडस्ट्री के हमारे फोरम्स हैं, देयर इज अ रैपिड नंबर ऑफ पीपल हु जॉइन इंडस्ट्रीज. नए लोग आ रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशंस डेवलप हो रही हैं, कंपनीज डेवलप होते हैं, और उन सारे बिजनेस वेंचर्स को संभालने के लिए आपको स्किल्ड लोग चाहिए, जो जो ग्रेजुएट हो या इवन पोस्ट ग्रेजुएट हो बिजनेस के अंदर, मैनेजमेंट के अंदर, और स्किल्ड हो, सिर्फ नॉलेज ना हो. मैं बार बार ये बात करूँ, स्किल्ड भी हो, नॉलेज भी हो, और एक राइट एटीट्यूड भी हो. तो आपके पास, आपको, यू विल ऑलवेज नीड बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटर्स, यू विल ऑलवेज नीड बिजनेस मैनेजर्स. एक तो ये इसका रीजन है, और दूसरी बात ये है कि करियर्स, आप, दिस इज अ लाइफ दैट यू लिव, यू सी, इट्स नॉट जस्ट अ जॉब दैट यू डू. ये आपकी पूरी एक लाइफ होती है जो आप अपनी लाइफ गुजारना चाहते हैं. आप जिंदगी में कुछ चीज़ें बार बार नहीं करते हैं. आई ऑलवेज से दैट doing your degree is one of that, because वो आपको उस life की तरफ लेके जाएगा जो life आप गुजारना चाह रहे हैं. मैं अगर fashion designer बनना चाहता हूँ तो मैं fashion पढ़ ही नहीं रहा, और मैं पढ़ कुछ और रहा हूँ, और उसके बाद मैं expect करूँ कि मेरी सारे desires जो हैं, वो जो मैं एज अ डिज़ाइनर चाहता हूँ, वो पूरे हो जाए, पॉसिबल नहीं है. इस तरीके से मैं अगर एक अपना बिजनेस देखता हूँ कि मेरा बिजनेस मैंने सेटल करना है, बनाना है, क्रिएट करना है, और मैं पढ़ कुछ और रहा हूँ कंप्यूटर या कुछ और, तो मैं कैसे उसको वो इंस्पायर अपनी कैसे बनाऊंगा? I would have found that. It's like going away और सर्कल में इर्द-गिर्द आप घूमते रहना. You want, you like certain things, but you know you're not moving right toward that point. आपका टारगेट और आपका वो जो एक डेस्टिनेशन है वो उसके इर्द-गिर्द तो है, लेकिन उस तक नहीं लेके जा रहा. इसलिए बड़ा जरूरी है कि BBA आप तब करें जब आपको लगता है कि यू हैव दैट एप्टीट्यूड. आप कुछ लाइफ में you think that you're very good with people, आपको लगता है आप लोगों को मैनेज करने में बहुत अच्छे हैं, ओके, आपको लगता है कि आप आइडियाज क्रिएट करने में बहुत अच्छे हैं, that's a good merit reason to join BBA. आपको लगता है कि आप एक चीज को, for example, ये एक ग्लास, इस ग्लास को मैं किसी और शेप में, किसी और फॉर्म में तो बेहतर चीज बना सकता हूँ, और वो मैं, आई कैन सेल दैट, आई कैन नीड द नीड ऑफ पीपल, या मैं नीड क्रिएट कर सकता हूँ, that's a good reason. आपको लगता है आप बजटिंग में बहुत अच्छे हैं, आपको मैनेज करने में, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में बहुत अच्छे हैं. ये सारे कुछ चीजें जो हर एक को एट दिस लेवल, देखिए 16-17 साल की एज पे, आई थिंक आज के जो हमारे यंग लोग हैं,
वेरी स्मार्ट, बहुत स्मार्ट है, उनकी सोच बहुत अच्छी डेवलप हो चुकी होती है, मेच्योर हो चुकी होती है, तो अगर उनको लगता है कि उनके अंदर ये इंस्टिंक्ट है तो बिल्कुल करना चाहिए. और कंपेयरिंग टू मेनी अदर फील्ड्स, बिजनेस ग्रेजुएट की जो फाइनेंशियल वर्थ है वो भी बहुत ज्यादा होती है कंपेयरिंग टू मेनी अदर. जो आपने कहा ना बहुत सारे ऑप्शन है, उन बहुत सारे ऑप्शन को आप वे कीजिएगा, उसके बाद फिर रिटर्न भी आप देखें. आई थिंक दिस इज हाईली, जिसे कहना चाहिए कि एक बहुत सीरियस ऑप्शन होना चाहिए स्टूडेंट्स, नॉट जस्ट बिकॉज माई कजन इज डूइंग तो मैं भी कर लूँ, या किसी और ने किया उसने कहा मैं कर लूँ, ऐसा नहीं. पहले आप उसको कोई भी चीज़ करें उसको पहले पढ़ें, सबसे बेस्ट चीज़ होती है मेरे कहने पे या आपके कहने पे किसी और के कहने पे नहीं. गूगल इट, करियर्स देखें, एक्सप्लोर करें, आधे घंटे में यू विल गेट टू नो कि क्या ऑप्शंस है, क्या नहीं, क्या फिगर्स कह रहे हैं, क्या इसकी फ्यूचर में डिमांड होगी या नहीं होगी, या जो आपको लगता है कि आप इस पर बहुत बेहतर हो क्या ये वही है भी या नहीं. इट्स ऑल अबाउट जस्ट अगेन वही रिसर्चिंग की बात, सबसे बेस्ट होती है. Right. What business ventures can be started by fresh graduates? Okay. To answer it, I would just ek to ye ke bilkul the question is very valid. It's very timely. और एक बहुत इम्पोर्टेंट भी, आजकल के दिनों में तो बहुत ही जरूरी है, सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, ये क्वेश्चन दुनिया में इस वक्त हो रहा है एकेडमिशियन से, इंस्टीट्यूशन से, यूनिवर्सिटी से, कि हम सिर्फ जॉब सीकर ना क्रिएट करें, हम जॉब क्रिएटर्स भी बताएं. खास तौर पे साउथ एशिया के अंदर, जिसमें पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, हमारी जो होती है जो एशियन पार्ट ऑफ द वर्ल्ड है, इसमें तो मुझे लगता है कि ये हमारे बहुत सारे सोशल और नेशनल प्रॉब्लम्स का एक हल है, एक सोल्यूशन है ये कि आप एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर इंकरेज करें, आप इंकरेज करें स्टूडेंट्स को कि वो अपना काम स्टार्ट करें. मेरा लेकिन पॉइंट ऑफ व्यू इसमें ये होता है कि मैं हर एक से कहता हूँ और इवन बीबीए के स्टूडेंट्स को भी कहूँगा कि आप इसको 4 साल की बजाय 6 साल की ट्रेनिंग समझें. और 6 साल का मतलब है पहले 4 साल यू स्टडी एट द कॉलेज, साथ साथ काम भी आपके प्रोजेक्ट स्किल्स पर आप हो रहे होते हैं एंड यू आर पेइंग फॉर इट. और अगले 2 साल जो है वो आपको यू विल बी पेड फॉर योर ट्रेनिंग, बट ट्रेनिंग इज नॉट स्टॉप. वैसे तो ट्रेनिंग पूरी लाइफ चलती है, लेकिन ये आपको 2 साल आफ्टर योर अंडर ग्रेजुएट आपको सीखना चाहिए. तो इफ यू वॉन्ट टू स्टार्ट अ बिजनेस, या यू वॉन्ट टू ज्वाइन योर फैमिली बिजनेस, या आप अपना काम शुरू करना चाह रहे हैं, मेरी सजेशन ये होगी कि आफ्टर द बीबीए कम अज कम 24 मंथ्स, 2 साल आपको इंडस्ट्री का रेलिवेंट सेक्टर का, जो जिसमें आप जाना चाह रहे हैं, एक्सपीरियंस, और फिर यू टेक अप अ जॉब. और बाकी क्या सेक्टर हो सकता है, देयर इज एन एंडलेस वर्ल्ड, एंडलेस वर्ल्ड, यू कुड थिंक ऑफ एनी. आप किसी भी सेक्टर को ले सकते हैं, कोई भी काम हो सकता है, लेकिन जब वो एजुकेटेड होंगे, नॉलेज होगा, स्किल्स होंगे और राइट एटीट्यूड होगा, उसी काम को आप बहुत अच्छा करेंगे. उसी काम को स्किल्स की इतनी वैल्यू है कि आप यू नो, स्पीक टू माई फादर, कभी कभी व्हेन आई डिस्कस विद हिम, तो वही कहते हैं कि वो स्किल्स जो आज से 15-20 साल पहले, कुछ अर्सा पहले हमारे सोशल इश्यूज की वजह से जिनको हम समझते थे कि ये शायद बहुत रिस्पेक्टेबल नहीं है या ये वो नहीं करने चाहिए. मैं आपको एग्जाम्पल एक सिर्फ देता हूँ, एग्जाम्पल देनी नहीं चाहिए किसी एक सेक्टर की, लेकिन जस्ट टू क्लैरिफाई, ये जो बार्बर्स हैं, सलोन है, हेयर स्टाइलिंग, हेयर कटिंग वाली साइड, देखिए लोग इसके ऊपर, पीपल यूज टू एसोसिएट दिस विद अ टिपिकल, एक खास किस्म के अपने एक हमारे सोशल अभी भी वो जो रूरल एक बैकग्राउंड में एसोसिएट कर दिया जाता है कि उन लोगों का काम. ये पूरी आर्ट है, ये पूरा बिजनेस वेंचर है, इट्स अ बिजनेस एवेन्यू. और इसमें आप देखें, आज आप जितने लाहौर में या पाकिस्तान में जितने यू कुड थिंक ऑफ द बेस्ट वंस आर जस्ट नॉट बेस्ट एट डूइंग व्हाट दे डू, दे आर बेस्ट बिकॉज दे आर वेरी गुड विद द ब्रांडिंग, दे बेस्ट बिकॉज दे आर लीडिंग द मार्केट, दे गुड इन मार्केटिंग, दे गुड इन प्रोडक्ट डेवलपमेंट, दे गुड इन देयर पीपल स्किल, दे गुड इन देयर कस्टमर सर्विसेज स्किल्स. सो बेसिकली एक बिजनेस है, अब ये सिर्फ एक टिपिकल वो चीज नहीं है, इट्स अ बिजनेस वेंचर. सो इस लेवल से लेके और किसी भी चीज तक, फूड के अंदर, हेल्थ के अंदर, एजुकेशन के अंदर, यू नेम एनी सेक्टर, हॉस्पिटैलिटी के अंदर, टूरिज्म के अंदर, एवरीवेयर आपको आपको लगेगा कि आपके आपके पास वर्ल्ड इज एन एंडलेस थिंग फॉर यू, एंडलेस अपॉर्चुनिटीज. एब्सोल्युटली.
So it's basically like that, but that learning never stops, and we're in a gradual process of change. हम हमेशा कोई नई चीज सीखते रहते हैं, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो हमें कोई चीज लोगों को सिखानी है, लोगों से सीखनी है. लर्निंग नेवर स्टॉप्स, चाहे वो पढ़ने के लिहाज से हो, चाहे वो काम करने के लिहाज से हो. और इसी तरह जितनी देर हम इस अडैप्ट चेंज को एक्सेप्ट करेंगे और उसके साथ चलेंगे, तो वी कैन प्रोग्रेस. एंड एट द एंड आई थिंक व्हेन वी प्रोग्रेस वी कैन अचीव आर मेन ऑब्जेक्टिव्स. जो भी हमारी ख्वाब है, जो भी हमारे ड्रीम्स हैं कि हमने पैसे कमाने हैं, हमने को बड़ा बिजनेसमैन बनना है, तो हम वो सब चीज़ अचीव कर सकते हैं. बट वी हैव टू स्टिक टू आर मेन फोकस. हमें डिवर्ट नहीं होना चाहिए. हम बहुत हिलते बहुत हैं सारे. कभी BBA कर लो, कभी MBA कर लो, कभी BSc अकाउंटिंग फाइनेंस कर लो, कुछ भी करें, लेकिन आप उसको एक ही फोकस पे करके करें. और आई थिंक कि ये सब सब जो हमारे यूथ हैं, इनको पता होनी चाहिए इस चीज़ के बारे में. दे आर नॉट गाइडेड, उनको कोई काउंसलिंग नहीं करता. और ये एक मेरे मुताबिक एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आजकल. नो वन, कोई किसी को बताता नहीं है. सारे दूसरे को देख के चल रहे होते हैं कि वो डॉक्टर बन गया है, वो अकाउंटेंट बन गया है, वो वकील बन गया है. तो ये मैंने एक चीज़ बहुत देखी है. और सर आपके, सर ये काफ़ी अच्छा मुझे आंसर और ये सब चीज़ें बहुत हेल्प करती हैं यूथ को समझाने के लिए, और अभी भी हेल्प कर रही होंगी जो जो स्टूडेंट इसको देख रहे होंगे. तो मेरी तरफ से सर आपका ये सेशन बहुत इंटरेक्टिव था, बहुत इंफॉर्मेटिव भी था. और देखिए, एजुकेशन के अंदर ना हमारे डिफरेंट वी हैव फिलॉसफीज, स्कूल ऑफ थॉट्स होते हैं. जो आपने बात की ना नॉलेज की, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट था. इसको हम कहते हैं हाउ डू वी प्रोड्यूस न्यू नॉलेज. हमारा एक मसला, एक हमारे एजुकेशन सिस्टम का एक मसला ये भी है कि हम एग्जिस्टिंग नॉलेज को पढ़ा रहे हैं, शायद बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छा पढ़ भी रहे होंगे, लेकिन वो जो नया नॉलेज है वो नज़र नहीं आ रहा. वो जो न्यू नॉलेज है वो क्यों नहीं पाकिस्तान में हम एक्सपेक्ट करते कि यहाँ अभी ये कोविड के लिए, पैंडेमिक के लिए क्यों नहीं एक्सपेक्टेड है कि यहाँ से हम भी कोई वैक्सीन निकाल सकते हैं. इट वुड साउंड लाइक अ जोक, व्हिच इज सो अनफॉर्चुनेट, बिकॉज हम नया नॉलेज नहीं प्रोड्यूस कर रहे. ये हमें, मैं जो आपको रिसर्च की बात कर रहा था वो यही है कि आप एग्जिस्टिंग नॉलेज के अंदर खुश हैं, और ये इतनी अनफॉर्चुनेट बात है. मैं बहुत हिस्ट्री तो नहीं इतना लेकिन पढ़ा हुआ, लेकिन आई कैन शो, एक तो ये हम सब जानते हैं कि दुनिया की पहली यूनिवर्सिटी इजिप्ट में, एक इस्लामिक कॉन्टेक्स्ट में. फिर हमारे इमाम गजाली को आप देखें, उनकी नॉलेज से, उनके उनकी जो नॉलेज दिया हुआ है उससे नया नॉलेज रिकंस्ट्रक्ट किया गया वेस्ट के अंदर. और मैं एक जगह पढ़ रहा था कि उसको, उनका नाम नहीं मेंशन किया जाता, लेकिन जो अर्लीस्ट, जिसको डॉक्टरेट कहना चाहिए, जो ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में हुए, अर्लीस्ट जब ये बने थे यूनिवर्सिटीज, ये उस वक्त इमाम गजाली के की एजुकेशन और उनकी उनकी जो रिसर्च था, उनकी जो नॉलेज हेल्प था, उसको माइंड में रख के उन्होंने रिकंस्ट्रक्ट किया. और ये अनफॉर्चुनेट है कि अभी हमारे, आप किसी से पूछने में पता ही नहीं होगा कौन का क्या उनका था, क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रही है. ये वो जो एक पढ़ना बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप कितना सोसाइटी ओरिएंटेड कह लें, या आप उसको हम कहते हैं सोसाइटल करिकुलम होता ही है कि सिर्फ आपको टेक्स्ट बुक नहीं पढ़नी, एक ही टेक्स्ट बुक है. आप पोस्ट ग्रेजुएट पे MBA में पाकिस्तान में पढ़ रहे हो, या आप USA में पढ़ रहे हो, वही फिलिप कॉटलर है फॉर एग्जाम्पल मार्केटिंग में, आप वही पढ़ रहे हो, वो तो एक ही बुक है. वो तो आई स्टडीड इन UK और आई स्टडीड इन पाकिस्तान, और मैंने देखा कि बुक्स में या उसमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था. इट इज़ बिल्डिंग अप द राइट एटीट्यूड. ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने नॉलेज को एक हमारे या हम कहते हैं स्टेप में, हम कोशिश करते हैं अप्लाई भी पूरी पूरी करें, इसको कहते हैं कि ये सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच है जो हम फॉलो करने की कोशिश करते हैं इन आवर एजुकेशन. इसका मतलब ये है कि आप जो भी पढ़ रहे हैं, अगर वो सोसाइटी को किसी तरीके से कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर रहा, इफ इट इज़ नॉट एडिंग वैल्यू टू सोसाइटी, तो फिर उसमें कोई ना कोई कमी है. कोई भी, चाहे वो डिज़ाइन के हमारे स्टूडेंट्स हों या इवन BBA, इट हैज़ टू कॉन्ट्रीब्यूट. और इसीलिए मैं कहता हूँ कि जब तक स्किल्स नहीं होंगे, प्रैक्टिकलिटी नहीं होगी, अप्लाई नहीं करेंगे आप एक ग्लास में पानी डालते जाएं, वो भर जाएगा तो क्या होगा, वो उसके बाद वो और एब्जॉर्ब ही नहीं कर सकेगा, इट वॉन्ट बी एबल टू कंटेन मोर वाटर, जब तक आप उसको यूटिलाइज नहीं करें कहीं ना कहीं. तो वो जो कहते हैं ना कि लर्न अनलर्न एंड देन रीलर्न, इन एवरी एस्पेक्ट यू गॉट टू डू दैट. कि आप बहुत कुछ पढ़ा हुआ आपने हो, लेकिन जब आप व्हेन यू कम टू अ स्कूल, व्हेन यू कम टू अ कॉलेज, व्हेन यू कम टू अ इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी, उस वक्त आपका एटीट्यूड ये होना चाहिए कि मैंने सीखना है,
अगर एटीट्यूड ये होगा कि मैंने तो सब कुछ सीखा हुआ, मैं देखूंगा वो सही पढ़ा रहे हैं या नहीं, यू नो इट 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 वॉन्ट हेल्प एनी मच. सो वो एक राइट एटीट्यूड मुझे लगता है हमारे एलिमेंट्री लेवल से ये प्रॉब्लम है. एलिमेंट्री लेवल से आई फील ये सेवन्थ एट्थ क्लास, एट नाइन्थ टेंथ, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं. और अनफॉर्चुनेटली हम उन नाइन्थ टेंथ क्लासेस को इसी चीज़ के लिए एक लगा लेते हैं कि बस नंबर ज़्यादा आए, क्योंकि दस टेंथ में नंबर आएंगे तो यू विल बी एबल टू गेट टू मेडिकल कॉलेज. और वो बेसिक बेस्ट गोल्डन ईयर्स होते हैं किसी यंग किसी इंडिविजुअल के लिए, जिसमें उनके कंसेप्ट को ठीक किया जाए, सिर्फ रटे या मेमोरी को नहीं. लेकिन बहरहाल उसके बाद भी ट्रांसफॉर्मेशन तो किसी एज पे भी आप सीख सकते हैं. तो ये बहुत ज़रूरी है कि चेंज विद इन हो, और कैसे आप फिर उसको अपने चेंज को पॉजिटिव सोसाइटी के लिए कैसे रीबिल्ड कर सकते हैं, नॉलेज कैसे रीबिल्ड, ये ज़रूरी है. और जो अभी जो आपसे पहले आयशा ने भी क्वेश्चन किया वो यही था बेसिकली. आज आप जितने एग्जांपल्स देखते हैं अच्छे वेंचर्स की, एंटरप्रेन्योरशिप की आपने बात की, उन बिजनेसेस की जो बहुत बड़े ग्रुप्स ने स्टार्ट नहीं किया, इंडिविजुअल्स ने किया. अभी हम बैठ के जिस मीडियम पे बात कर रहे हैं, इस मीडियम से, जूम से लेके व्हाट्सएप से लेके फेसबुक से लेके माइक्रोसॉफ्ट से लेके, यू थिंक ऑफ एनी एप्पल से लेके, थिंक ऑफ एनीथिंग. और फिर हमारे बाकी टेक्नोलॉजी के अलावा थिंग्स दैट वी दैट आर मोस्ट कॉमन. मैं एक अपने ग्रुप ऑफ स्टूडेंट से बात कर रहा था और मैंने उनको बताया कि आई थिंक 2001 या 3 में जो बिगेस्ट इन्वेंशन था वो यूट्यूब था उस साल. तो आई आस्क्ड देम दैट व्हाट डू यू थिंक पाकिस्तान में आपका जो एक आपकी लाइफ में सबसे बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन क्या है, रेवोल्यूशन कैसे हुआ है, क्या कन्वीनियंट हुआ एज अ कंज्यूमर. सो लॉट ऑफ देम सेड कि जो ऊबर और करीम का जो उन्होंने आंसर दिया कि ये हमारे लिए रेवेन्यू. आप मुझे बताएं कि ऊबर और करीम ये जो ये क्या वॉज इट अ ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन व्हिच इज बैकिंग अप दैट? नो, इट वॉज एन आइडिया. बात सिर्फ आइडिया की होती है और आइडिया सिर्फ होना काफी नहीं है, उसको आप एग्जीक्यूट कैसे इफेक्टिवली करते हैं ये फिर बीबीए में आपके मतलब ये आप सीखने की कोशिश करते हैं कि सिर्फ आइडिया भी काफी नहीं है, उसको एग्जीक्यूट करना भी आता है. दे हैव डन इट और आपके सामने द होल वर्ल्ड इज देयर मार्केट, एवरीबॉडी इज देयर कस्टमर, दे हैव एक्सपेंडेड एक्सपेंडिंग लाइक एनीथिंग. पाकिस्तान में भी हमारे लोकल ये जो आया, ऑल्दो इट वॉज काइंड ऑफ इंस्पिरेशन फ्रॉम वही ऊबर करीब से, बाइकिया का जो एक पूरा एक ऐप बनी और जो काम हुआ, लेकिन स्टिल इट वॉज अ गुड एफर्ट, इट इज गोइंग वेरी वेल एज वेल. तो आइडियाज दे उनको कॉन्फिडेंस दें. कोई भी स्टूडेंट कुछ करना चाह रहे हैं उसको कॉन्फिडेंस दें, उसको गाइड दे जरूरी लेकिन कॉन्फिडेंस दें. अगर कॉन्फिडेंट नहीं हो रहा वो उस आइडिया के लिए तो फिर वो कभी भी वो जो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वहाँ तक नहीं पहुँच पाए. मुझे लगता है मेंटोर्स का, टीचर्स का, इवन पेरेंट्स का आज के टाइम में जो उनका काम है, जो मॉडर्न आज की करंट टाइम्स के हिसाब से जो उनकी रिक्वायरमेंट है, वो सिर्फ टीचिंग नहीं है, वो एक स्टूडेंट को कॉन्फिडेंस देना है, उससे बात करके, उसको रिलेट करके, उससे एक्सपीरियंस शेयर करके. तो फॉर्मल क्लासरूम ट्रेनिंग में तो जो होता है वो होता ही है, लेकिन दैट इनफॉर्मल एसोसिएशन और कनेक्शन, दैट प्लेज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल. Thank you, sir. I think Aisha has a few Aisha has a few questions. Yes. We will continue with her. Forward to you, Aisha. Thank you, Hamza. कुछ हमारे पास अभी फेसबुक से कुछ हमें क्वेश्चंस भी आ रहे हैं और कुछ अच्छे से कमेंट्स भी आ रहे हैं. आई वुड लाइक टू शेयर दैट, वेरी इन्फॉर्मेटिव. और बहुत ज़्यादा लोगों ने कहा है कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और उन्हें समझ भी बहुत आ रही है. और इसके अलावा जो क्वेश्चन एक आया है वो आपसे है जी, हाउ इज डिफरेंट फ्रॉम अदर सिमिलर कोर्सेज बीइंग ऑफर्ड? देखिए अदर, मैं एक तो पहली बात ये है कि सारे इंस्टीट्यूशंस जो भी, मेरे लिए मैं आपको बिल्कुल ऑनेस्टली बता रहा हूँ ये, कि जो भी इदारा जहाँ पे तालीम दी जाती हो किसी भी लेवल की, तो एक स्कूल मॉन्टेसरी से लेके और मदरसा हो सकते हैं, यूनिवर्सिटीज कॉलेज हो सकते हैं, मेरे लिए उनकी रिस्पेक्ट होती है बिल्कुल ऐसी जगहों की तरह जहाँ पे आप इबादत करते हैं फेथ के प्लेस, मॉस्क होते हैं, चर्च होते हैं वगैरह. सो हर जगह पे कोशिश की जाती है, पिछले कुछ वीकनेसेस गैप्स रह जाते हैं, क्वालिफिकेशन भी हर जगह पे बेहतर होंगी. मेरा फिर वही आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए, स्किल्स. वी बिलीव बिकॉज हमारा जो पूरा स्पेशलाइजेशन है फैकल्टी का, हमारी फुल टाइम टीम का, हमारे कॉर्पोरेट टीम का, हमारे मैनेजर्स का, वो वोकेशनल एजुकेशन पे है. सिंस 2003 आई नो जब हम
when I came back from the UK और आके यहाँ पे ये सोचा कि vocational institute start करें. So a lot of people said that you know this there is no financial इसका कोई आपको मिलेगा नहीं reward कुछ भी नहीं मिलेगा because vocational education के बारे में लोगों को पता ही नहीं. उससे बेहतर है कि आप एक school कर खोल लें और चूंकि उसमें आपको financial benefit बहुत मिलता है. 2003 से I believe there everybody who works with STEP we believe कि वोकेशनल एजुकेशन प्रैक्टिकल एजुकेशन स्किल बेस्ड एजुकेशन आउटकम बेस्ड एजुकेशन दीज आर द आंसर्स टू आवर एजुकेशनल प्रॉब्लम्स. एंड विद द पैसेज ऑफ टाइम आई एम वेरी ग्लैड कि आज व्हेन वी लुक बैक एंड सी 17 साल पीपल हो गए हैं ज्यादा बल्कि 17 से जस्ट क्रॉस 75 ये इसकी नीड को लोगों ने अंडरस्टैंड की है पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में खास तौर पर. आप अपनी यूथ 67-66% ऑफ योर पॉपुलेशन यूथ आप मुझे बताएं कि इतनी ज्यादा यूथ को हम कहाँ लेके जा सकते हैं. हमारे पास तो हमारे जनरल एजुकेशन जो अदरवाइज कन्वेंशनल एजुकेशन में इतने अपॉर्चुनिटीज ही नहीं है इतने यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस हैं ही नहीं कि सबको एंटरटेन कर सकें. और ये बहुत अनफॉर्चुनेट बात है. पाकिस्तान इस वक्त आई थिंक सेकेंड नंबर पे है दुनिया में जिनके मैक्सिमम जो बच्चे हैं वो आउट ऑफ स्कूल हैं. सेकेंड या थर्ड आई फॉर्मर को नियरली 26 मिलियन नियरली 25 से तो ज्यादा है. इट्स अ ह्यूज ह्यूज नंबर. और वो एक आउट ऑफ स्कूल होने का भी एक रीजन ये भी है कि आप ट्रेडिशनल एजुकेशन जिसमें आपको एक पूरा सेटअप के बजाय वोकेशनल एजुकेशन पे फोकस किया जाए जहाँ पे वो स्किल्स सीखें नॉलेज लें स्किल्स लें एटीट्यूड डेवलप करें और अपना काम स्टार्ट. एवरीबडी नीड्स टू स्टार्ट वर्किंग. ये हमारा बहुत बड़ा एक इशू है कि हम जब तक MBA या MA या नहीं कर लेंगे अब तब तक काम नहीं शुरू करेंगे. एवरीबडी हमारे इकोनॉमिक इस वक्त नेशनल प्रॉब्लम्स भी है. घर में एक बंदा अर्न कर रहा है तो 4-5-6-7 बंदे बैठे हैं विच एक्चुअली इज डिक्लाइनिंग है ना. कुछ भी करें. एक जो हमने ओवर द पीरियड ये व्हेन आई वाज यंग किड मुझे याद है उस वक्त ये कल्चर नहीं था. ये बड़ी अनफॉर्चुनेट हुआ है पिछले 2 डेकेड्स में कि ये आपने लोगों के माइंड में एसोसिएट कर दिया कि यही काम जो है उसकी वैल्यू है और बाकी लोग काम की वैल्यू. एवरी वर्क हैज इट्स वैल्यू. आप लोगों को उनको ट्रेन करें एटीट्यूड उनका डेवलप करें हर काम करें. स्टूडेंट लाइफ में आपकी फर्स्ट जॉब होनी चाहिए. स्टूडेंट्स शुड वर्क दे वर्क एवरीवेयर इन द वर्ल्ड. जब आप GCSEs कर लेते हैं आप काम शुरू करते हैं. This gives you discipline. आपकी life में discipline आता है. You start taking decisions. You start interacting with people. You start knowing people. You start knowing the real world. हमारे यहाँ पे ये एक exposure नहीं दिया जाता और यही reason है कि फिर जब वो बिल्कुल पहली दफा निकलेंगे घर से और आपने एक investment कर ली chances होंगे कि वो खराब भी हो सकती है situation. वो exposure देना बहुत जरूरी होता है. Right. इसका कुछ लगता ऐसे है कि हमारी नेशन में अडेप्टेबिलिटी वाला जो एलिमेंट है ना वो बहुत कम है. हम बहुत देर बाद जाके समझते हैं रियलाइज करते हैं चीजों को उसके बाद जाके कहीं जब सर्वे पड़ती है तो फिर करते हैं. I tend to disagree here. I think we are I'm not saying that because I am a Pakistani honestly. मैं और भी 2-4 नेशंस के नाम ले सकता हूँ. मैं वो तो नेशनल नहीं उनका तो. तो पाकिस्तान इज दोस फ्यू एक हमारी नेशन है जो वेरी रेजिलिएंट एक्सट्रीमली रेजिलिएंट. यहाँ पे ये मैं नहीं मेरे छोड़े आप दुनिया में कहा जाता है कि टॉप 10 हैप्पीएस्ट नेशंस है. अब देखें नेशन विच हैज सो मेनी प्रॉब्लम्स टू वरी अबाउट सो मेनी. वी आर अ ओवर पॉपुलेटेड कंट्री. हम पॉवर्टी बहुत ज्यादा है ऑब्वियसली. एजुकेशन पूरा नहीं है. मैंने आपको खुद बताया इतने आउट ऑफ स्कूल बच्चे हमारे बहुत दुनिया में बहुत ज्यादा है और ये सारे मसाइल अपनी जगह पे हैं. ऑन टॉप ऑफ इट ये पेंडेमिक है ये भी आप देख लें अनएम्प्लॉयमेंट है ऑल दिस थिंग्स आर देयर. बट वी हैव शोन देखिए आप किसी इंसान के बारे में जब उसका फ्यूचर बताना चाह रहे हो तो आप उसके पास्ट को रिकॉर्ड को देखते हैं पैटर्न्स देखते हैं उसके. यही अप्लाई होता है किसी नेशन के लिए. आप हमारे पास्ट के पैटर्न्स देखते हैं. सो हमारा जो पास्ट है जो पैटर्न्स है वो बहुत मुझे लगता है हम थोड़ा पेसिमिस्टिक ज्यादा कर देते हैं अपने यंग लोगों को. It has been really phenomenal, or something that we should feel proud of. वो है. तो अगर इतने कम time में मैंने पता है 73 years क्या value है? 73 years कुछ भी नहीं है. एक पलक झपने वाली एक चीज़ है. ये nations के लिए, इंसान के लिए तो
लाइफ टाइम हो सकता है, लेकिन नेशन के लिए कुछ नहीं है। हमें सिर्फ प्रॉब्लम, आप कह रहे हैं अडेप्टेबिलिटी का मसला नहीं है, हमें प्रॉब्लम ये एक जो मसला है वो हम एटीट्यूड डेवलप नहीं करते रहे, सिर्फ मसला ये। जब आप तालीम और तरबियत में से तरबियत को निकाल देंगे और सिर्फ तालीम रख लेंगे कि बस हमने नॉलेज देना है और दैट्स इट, तो फिर प्रॉब्लम्स ये आएंगे। आप एटीट्यूड डेवलप करें सामने, कोई भी फील्ड कुड बी एनीथिंग, कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई टीचर है, कोई हेल्थ वर्कर है, डिजाइनर है, बीबीए में है, किसी भी फील्ड में है, बिजनेस मैनेजर है, उसको सही एटीट्यूड दे दें साथ में करें, तो आप खुद देखेंगे चीजें आएंगी, चीजें बदलती हैं, इवॉल्व होती है, पॉजिटिविटी की तरफ जाती है, नेगेटिव की तरफ जाती है। अडेप्टेबिलिटी हमारी बहुत स्ट्रॉन्ग है, और अगर हम एक चीज पे कन्विंस हो जाएं और हम कन्विंस कर सकें, सबसे पहली बात ये है, तो फिर लोग उसको फॉलो बिल्कुल करते हैं, और ये हमारी पॉजिटिव चीज है। अच्छा, अभी हमारे पास कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं जिनका आंसर हमारी एडमिशन टीम आपको बहुत बेहतर दे सकती है। ऑडियंस के लिए ये मैं बात कह रही हूँ, आपको मैं एक नंबर मेंशन कर रही हूँ, वो अगर आप राइट डाउन कर लें आपको मैसेज में भी लिख दिया जाएगा, इट्स 03224469020। इस पे आपको स्कॉलरशिप के बारे में भी बताया जाएगा और जो बाकी कोर्सेज में एडमिशन है उसके बारे में भी आपको इंफॉर्मेशन दी जाएगी। राइट मिस्टर गौरपीजादा, थैंक यू सो मच, और इन द एंड आई वुड वांट कि आप कोई एक अच्छा सा मैसेज दें हमारी यूथ को। थैंक यू वेरी मच बोथ ऑफ यू फॉर हैविंग मी हियर। मैसेज मेरा यही होगा कि जस्ट स्टार्ट बिलीविंग इन देमसेल्व्स, अपने ऊपर बिलीव रखें, और आप अभी यहां तक जो आए हैं, जो भी लाइफ आपको जहां पे लेके जाती है, देयर इज अ रीजन, यू मीट सर्टेन पीपल इन लाइफ, देयर इज अ रीजन, you tend to listen to somebody, there is a reason for that. इसको मुझे हमारे professor name of Apple के जो हमारे founder थे, Steve Jobs, उसकी philosophy, उसको कहा गया कि Harvard में graduates के लिए उसने बुलाया और कहा कि आप बताएं अपने lesson share करें कोई, and I loved theory he proposed connecting the dots, उसकी theory थी, और उसने कहा कि dots को connect करना life में सीखें। आप अपने अर्ली मेमोरीज से, चाइल्डहुड से, टीचर्स कुछ मिले होंगे आपको, फ्रेंड्स बने होंगे, कुछ आपके रिलेटिव्स में इंस्पिरेशन मिली होगी, कोई आपने बुक पढ़ी होगी, कोई मूवी देखी होगी, इंसिडेंट्स लाइफ में हुए होंगे, वो होते होते आज आप जहाँ पे हैं, वो सारा यू आर कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल द एक्सपीरियंसेस दैट यू हैड इन योर लाइफ सो फार। आप इससे आगे कहाँ जाना चाहते हैं, इसमें अल्लाह ताला की तरफ से कुछ होता है, लेकिन आप, ये आपके ऊपर है, you have to sit on the steering seat of your career, apni gaadi ki, apne career ki gaadi ki steering seat pe aap na baith, khud baithenge, you will drive your car, you will know, aap apne piche bhi dekhenge, aage bhi, side pe bhi, you'll be very conscious, lekin ye jo culture hai jahan pe you just listen to others, kisi ne keh diya wo kar lo, wahan se kar lo, ye kar lo, bagair soche samjhe aap us gaadi mein baith gaye, to aap ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि गाड़ी आपको वहीं लेके जाएगी जो आपका डेस्टिनेशन। सो आई बिलीव कि एक तो अपने अंदर वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए। दुनिया में जितने लोग जो जिंदगी में कामयाब आज तक हुए, जितने भी हिस्ट्री में, वो इसी वजह से हमें कि उनके अपने अंदर कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं कह रहा हूँ मैं, कॉन्फिडेंस कह, और दूसरी फेलर्स के अंदर भी, सक्सेस स्टोरीज का ये आप देखा, फेलर्स को जब भी स्टडी करेंगे, मैं आजकल सक्सेस स्टोरीज तो हम पढ़ते रहते हैं, सुनते रहते हैं, तो मैं आई एम रिसर्चिंग दीस डेज ऑन फेलियर स्टोरीज, कि वो फेलियर स्टोरीज जो है वो क्यों बने, और उसमें भी एक रीजन ये था कि डिसिप्लिन नहीं होता और अपने अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता। सो एक तो ये चीज़ है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जब आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस पैदा कर लेते हैं और एक चीज़ का एक अपने दिल से एक फैसला कर लेते हैं, तो फिर रास्ते खुद ब खुद बनते हैं, फिर वो कनेक्ट द डॉट्स वाली चीज आ जाती है। मैं आई लव द वर्ड्स ऑफ मौलाना रूमी, मेरे ये फेवरेट वर्ड्स हैं, मैं सब कहता हूँ, ही सेड समथिंग लाइक एज यू स्टार्ट टू वॉक आउट ऑफ द वे अपीयर्स, जब आप नियत करके रास्ता पे आ जाते हैं अपने उस पे कि मैंने चलना है रास्ते पे, तो रास्ते खुद ब खुद बनने शुरू हो जाते हैं। तो मुझे लगता है कॉन्फिडेंस होना चाहिए, राइट अप्रोच होनी चाहिए, और अपने आप को मिनिमम चीजों के लिए तैयार नहीं करें प्लीज, अपने आप को एक बेस्ट चॉइस बनाने के लिए आपकी सीवी रिच होनी चाहिए, आपकी नॉलेज रिच होनी चाहिए, मल्टीपल स्किल्स होने चाहिए, और राइट एटीट्यूड होना चाहिए। उसके लिए जो कुछ आप कर सकते हैं आपको करते रहें, और पॉजिटिव एटीट्यूड करें, इंशाल्लाह सब कुछ बेहतर होगा।
थैंक यू सो मच मिस्टर गोपी, ज़्यादा बहुत इन्फॉर्मेटिव था और बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड था, और जो कंक्लूजन आपके सेशन का लें वो तो अभी 2 या 3 वर्ड्स में तो काफ़ी नहीं होगा, लेकिन स्टिल जो मैंने एक चीज़ इसमें से ऑब्जर्व की है वो है एटीट्यूड, बड़ा राइट एटीट्यूड होना चाहिए किसी भी चीज़ को करने से पहले, फिर आपका कॉन्फिडेंस इन योर सेल्फ और बिलीव इन योर सेल्फ, ये बड़ा ही अच्छी चीज़ें हमें आज सीखने को मिली हैं, और आई रियली होप जो हमें देख भी रहे थे उन्होंने भी बड़ा कुछ सीखा होगा। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, जो हमें ऑडियंस है उन सबसे रिक्वेस्ट है कि आपकी जो भी कोई सजेशन वगैरह है या आप कोई और सेशन भी अटेंड करना चाहते हैं आप हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं। इसके अलावा अगेन मैं रिपीट कर रही हूँ, हमारा एडमिशन ऑफिस का नंबर है विच इज़ 03224469020, अगेन 03224469020, इस पर आपको हर तरह की एडमिशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी मिल सकती है रिगार्डिंग स्कॉलरशिप भी, कोई भी इन्फॉर्मेशन आप कब से कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं कोई भी कोर्स के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप इधर इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगेन थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर वाचिंग अस, थैंक यू सो मच मिस्टर, थैंक यू हमजा, थैंक यू आयशा, थैंक यू सर गौरव, थैंक यू।